अच्छा पानी गिरता था। फिर खाली देखो तो बस स्टैंड आपको यहाँ गहरा है, यहाँ की पिक्चर शूटिंग है, बहुत जाम हो गई, बहुत जाम हो गई। देखा खाली मन क्यों बह का आधी रात गाना सुन लिया था। हाँ, गाना सुनाओ आप लोगों ने। कौन सा गाना? मन क्यों बह का आधी रात को। नहीं, अभी अभी कर लेते, अभी गूगल कर लेते। आधी रात ये गाना वो यहाँ पे हुआ था। यहाँ वाला घर वहाँ पे लेकिन नदी खाली थी। पानी तो भी चल ज़्यादा पानी चलेंगे इसलिए देखिए। अपन जाएंगे तो और भी सारे कितने फायदे हैं, तो वो नहीं मानेंगे। तो सीधा कहेंगे जो किसी का हादसा हो गया तो कुछ मतलब नहीं, इसलिए हम किसी फायदे। हमें भी बताओ। जो इसके बारे में मूवी से बह गए थे कुछ लोग। कहाँ?